11.5 फीट तक गहराई में खुदाई कर सकता है। लोडर 13.5 फीट की हाइट है। जेसीबी से 1 फुट ज़्यादा है इसकी। सबसे अच्छी बात जेसीबी से इसमें यह है कि जेसीबी से आधी माइलेज पे चलता है। जहाँ 9 से 9.5 लीटर 1 घंटे में जेसीबी लेती है, वहाँ ये 4 से 4.5 लीटर में अपना 1 घंटे का काम कर देता है। कस्टमर काफ़ी खुश है। टैग और लोडर उन्होंने लगवाया है।